क्या खा रहे हैं? पकोड़े। क्या खाना कोई नहीं खा रहा, तो हम कुछ ऐसा बना रहे हैं। तो आप कहाँ जा रहे हैं? उधर से सर्दी शदीद पड़ने वाली है आगे। आज सर्द ख़त्म हो गया था, इसी से ही काम चलाएंगे। क्योंकि है ना वो लगी है, तो काफ़ी सर्द होता हुआ सूरज माशाल्लाह से लेकिन जैसा लकड़ी पे लगाता है, यूं खाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल सरी फैमिली व्लॉग्स। आई होप कि मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक होगी और अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से दुआ करते हैं कि हमारे प्यारे बहन भाई जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा फूलों की तरह हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन सुमा आमीन। इसी प्यारी सी दुआ के साथ अपने आज के शाम का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। सो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अब आए हैं स्कूल से ट्यूशन पढ़ के, तो अब ये जाने लगे हैं जी मदरसे। अभी मैंने कहा चलो ये मदरसे जा रहे हैं, मैं दरवाज़ा जो है बंद कर दूं क्योंकि मुझे अभी छत पे जाना है, इनके यूनिफॉर्म वगैरह वॉश करने हैं। सो अभी नीचे हो रही है काफ़ी ठंड और ऊपर जाके मैं उनको वॉश करके आऊँगी और साथ मुर्गियों का काम भी है, थोड़ा सा वो भी करना है। तो अली हसन भी माशाल्लाह से मदरसे के लिए हो चुका है रेडी। जी तो बच्चों आप कहाँ जा रहे हैं? उधर से चलो चलो शाबाश। अली हसन भी जा रहा है मदरसे। क्या पढ़ेगा अली हसन? अली बे। क्या पढ़ोगे मदरसे में? अलिफ बे पढ़ते हैं? अलिफ बे बे नहीं बा पढ़ते होते हैं। अलिफ बा। चलो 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 मैं दरवाजा बंद कर रही हूँ। अल्लाह हाफिज। घर से निकलने की दुआ याद से पढ़ा करो। हस्बी अल्लाह, उठाओ इसे। चले जी बच्चे मदरसे चले गए हैं। चले बच्चे मदरसे चले गए और दरवाज़ा मैंने बंद कर दिया। अब ऊपर जाऊंगी ना तो ऊपर जो काम करूंगी वो इजी होके करूंगी। आजकल वैसे दिल करता है कि वॉशरूम ऊपर ही भेज दूं क्योंकि कपड़े जो है ना नीचे धोते हैं तो फिर बहुत ज़्यादा ठंडक हो जाती है और फिर पानी जो है वो खुश्क होने का नाम नहीं लेता क्योंकि सर्दी है ना। तो अभी तो ये कपड़े हैं जी, सुबह मैंने इनको वॉश करके छत पे डाला था, सूख गए थे तो थोड़े थोड़े गीले थे, फिर मैंने इनको उतार लिया क्योंकि ज़्यादा धूप में भी जो है ना कपड़े सुखाने से कलर ख़राब हो जाता है। तो अब यहाँ पे मैंने खड़ा किए थे और ये जो है इस वक्त जो है सूख चुके हैं। अभी इनको भी उतार लेते हैं, फोल्ड करके रख देते हैं। असल में मोटे होते हैं ना कपड़े, सूखने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मेरा यही होता है कि बस ताज़े जैसे बच्चे कपड़े डालें ना तो ताज़े ही मैं जो है ना वॉश करके रख देती हूँ क्योंकि सूखते नहीं है ना, मुश्किल होती है सुखाने में। तो चले जी कपड़े मैंने उतार लिए हैं, रख दिए और वो सामने जो है हस्बैंड की जोकर भी धो दी हैं क्योंकि अब जो है ना सर्दी शदीद पड़ने वाली है आगे। तो जोकर भी धो दिए हैं ताकि ये सूख जाएं, फिर इनको हम रख सकें। और अभी ये कपड़े रखते हैं अंदर, इनको बाद में बैठ के फोल्ड करेंगे, बाकी जो काम है ना बाहर का वो कर लेते हैं। तो जी आज सर्फ ख़त्म हो गया था, इसी से ही काम चलाएंगे क्योंकि मुझे बस एक यूनिफॉर्म ही धोनी है। और ऊपर जाने से पहले जो है तो अभी जो है मुझे ये बर्तन धोने हैं जो दोपहर में इस्तेमाल हुए थे, इनको भी वॉश करके रखते हैं। तो सोच रही हूँ कि पहले इनकी यूनिफॉर्म धो दूँ क्योंकि सूखेगी नहीं, तो पहले यूनिफॉर्म वाला काम करते हैं। तो अभी मैं ये दरवाज़ा बंद कर देती हूँ। असल में यूनिफॉर्म जो है ना इनकी बस आए दिन धोनी पड़ती हैं क्योंकि ये सुबह के जाते हैं, ट्यूशन पढ़नी होती है ना, इन्होंने ट्यूशन पढ़ के फिर ये आते हैं शाम टाइम। तो अभी सारे कपड़े जो कल हालांकि मैंने धोए हैं सारे कपड़े, आज सुबह भी धोए हैं, लेकिन अब दोबारा शिफ्ट जो है ना वो लगी है तो काफ़ी सारे धोने वाले कपड़े हो चुके हैं फिर से तैयार। सैश भी है बड़ी।
बस अभी ये एक ही यूनिफॉर्म धोते हैं क्योंकि महरमा की हैं 2, तो महरमा की 2 यूनिफॉर्म हैं, उसका काम चल जाता है। लेकिन हानिया के यूनिफॉर्म का ना थोड़ा मसला होता है। तो जी ये अभी ऊपर चलते हैं। ऊपर सिर्फ मैं यूनिफॉर्म धोने नहीं जा रही क्योंकि अब तो शाम हो चुकी है, बल्कि इसलिए जा रही हूँ कि मुझे जो है ना ऊपर मुर्गियों को भी देखना था। चलो मैंने कहा ये काम भी हो जाएगा। ये देखें जी, गरूब होता हुआ सूरज माशाल्लाह से कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत व्यू आ रहा है। तो वो ऊपर हम आ चुके हैं। आजकल 20 रुपए के सर्फ से भी जस्ट एक ही सूप धुलता है, चाहे वो बड़ों का हो या हो बच्चों का। इसको थोड़ी देर यहाँ भिगो देती हूँ मैं, ताकि इसकी मिट्टी जो है ना वो उतर जाए। बाकी काम को देख लूँ मैं। और यहाँ पे छत पे मैं आई हूँ तो देखिए हर तरफ से सीटियों की आवाज़ आ रही है और कबूतरबाजी हो रही है। बेचारे कबूतरों की दौड़ लगवाई जा रही है। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत लग रहे हैं ये आसमान पे उड़ते हुए। जब ये उड़ते हैं ना परिंदे, ऐसे लगता है कि इन जैसा आज़ाद ही कोई नहीं है। तो अब जी जल्दी से इसको धो लेते हैं क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम है, नीचे जाके काम करना है। तो चले जी, ऊपर का जो हमारा काम था वो हो चुका है। मुर्गियों को दाना पानी भी दे दिया है और यूनिफॉर्म भी धुल चुकी है। सो अब हम चलते हैं नीचे क्योंकि हमें टाइम वेस्ट नहीं करना, क्योंकि हमारे पास टाइम है ही नहीं वेस्ट करने के लिए। सो नीचे का जो काम है वो जाके कंटिन्यू करते हैं। आप हमारे साथ रहना है, अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और जल्दी बोलने का रीज़न ये है कि आइसक्रीम वाले अंकल आए हुए हैं और वो बजाए जा रहे हैं सायरन सायरन सायरन। सो यूट्यूब अंकल को जो है एतराज़ भी हो सकता है। सो चलते हैं और नीचे की वीडियो आप लोगों के साथ बाकी का हिस्सा इसका शेयर करते हैं। हमारे साथ ही रहना है आपने। तो जी शाम हो चुकी है और अभी लाइट करते हैं ऑन। वैसे अभी अंधेरा तो नहीं है बाहर, लेकिन अंदर ये चिक भी लगी हुई है और बरामदा है ना, तो यहाँ पे जो है ना अंधेरा अंधेरा सब लगता है। तो इसलिए जो है यहाँ पे वीडियो शूट करनी थी, तो मैंने कहा चलें लाइट ऑन कर लेते हैं। और अभी वॉश करते हैं हम बर्तन, सुबह शाम। ये भी खाने के साथ साथ 3 टाइम 4 टाइम हमें वॉश करने पड़ते हैं। चलें जी, बर्तन हमारे आ चुके हैं तो थोड़े से ही, बस जल्दी से इनको वॉश कर लेते हैं। इसके बाद फिर और कोई जो काम रह गया वो करते हैं। तो यहाँ पे शाम का टाइम हो गया था, खाने का टाइम हो गया था और मैं परेशान थी कि आज खाने में क्या बनाऊँ। सबसे बात की तो सब ने जो है खाना खाने से इनकार कर दिया कि हमारे लिए आज खाना नहीं बनाना, क्योंकि हमें भूख नहीं है, हम खाना बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। तो उसका रीज़न ये था कि हम लोगों ने लंच जो है काफ़ी लेट किया था, तो इस वजह से सब ने कहा कि आज हमने खाना नहीं खाना। और मैं हो गई थी बहुत ज़्यादा खुश, क्योंकि सारा दिन के काम काज की जो भाग दौड़ है ना वो कर करके ना इतनी ज़्यादा थक गई थी मैं कि मेरा भी दिल नहीं कर रहा था कुछ बनाने का। सो रिलैक्स होकर जब मैं बैठी तो थोड़ी देर बाद जो है ना मुझे पता चला कि सब की डिमांड आ गई पकौड़ा पकन बना खाने की। सो मैं सोचने लगी कि घर में जो थोड़ी बहुत चीज़ें पड़ी हैं उन्हीं से ही बच्चों को जो है ना राज़ी करते हैं, क्योंकि बच्चों की छोटी छोटी खुशी
खुशियाँ जो है ना वो पूरी करनी चाहिए। सो घर में पड़े थे आलू, फटाफट से मैंने थोड़े से आलू काट लिए और यहाँ पर बेसन छान लिया। और सबसे मेन बात, आज मैं आप लोगों को पकोड़े बनाने की एक छोटी सी टिप भी शेयर करूँगी आप लोगों के साथ कि किस तरह से आप अपने पकोड़े जो है ज़बरदस्त से बना सकते हैं चंद चीज़ों से। सो यहाँ पर थोड़े थोड़े मसाले थे, सारे मैंने काट लिए थे। देखिए लोग इसमें जो है ना बेकिंग सोडा या मीठा सोडा इस्तेमाल करते हैं कि पकोड़े जो है ना पकोड़े फूल जाते हैं, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं करती। मैंने इसमें सारी चीज़ें डाली, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा जो है ना गंदम वाला आटा डाला था और उसकी वजह से यकीन करें बहुत ही मज़े के पकोड़े बन गए। सब ने जो है बड़े मज़े से खाए। और पानी जो है हमेशा थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करना चाहिए, क्योंकि हम आलू वॉश करते हैं तो आलू अपना पानी छोड़ते हैं, बाद में जो है इस तरह से ये हो जाता है। तो एकदम जो है आप पानी डाल देते हो तो फिर वो आलू जब पानी छोड़ते हैं तो वो पतला सा हो जाता है और पकोड़े जो है ना अच्छे नहीं बनते। बस मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें जो है डाल के बेसन को ढाँप के 5-10 मिनट के लिए रख दिया था। और उसके बाद मैं आ गई थी कढ़ाई की जानिब। कढ़ाई मैंने रख ली थी, घी डाल दिया था। जैसे ही घी गर्म हुआ तो मैंने पकोड़ों का काम जो है शुरू कर दिया। सो यकीन करें जल्दी जल्दी ही मेरे पकोड़े तैयार हो गए थे और मैं खुद हैरान थी कि इतनी कम टाइम में मैंने मज़ेदार पकोड़े जो है घर पर तैयार कर लिए थे। सो मीठा सोडा डालने से बेहतर है जो है इसमें आप थोड़ा सा गंदम का आटा डालें और मज़ेदार से पकोड़े तैयार करें, क्योंकि उसका कोई नुकसान भी नहीं है। मीठा सोडा या बेकिंग सोडा से बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो वो आपकी सेहत के लिए भी ठीक नहीं है, जो कि गड़बड़ कर देता है। माशाल्लाह जी बहुत ही कम टाइम में हमारे बहुत सारे पकोड़े घर पर तैयार हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी जल्दी जल्दी वीडियो का एंड करते हैं यहीं पे। ये बच्चे देखें क्या खा रहे हैं, पकोड़े। क्या खा रहा है, ये ककोड़े लेके जा रहा है, पकोड़ों के ककोड़े। सो यहीं पे अपनी आज की वीडियो का एंड करते हैं इस उम्मीद के साथ कि हमारी आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। सो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपनी प्यारी प्यारी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।